Good morning, children. So today I will teach 5th standard Hindi. So in the next week, having FEI 1 test, all of you know that, children. So that's why now I do revision. Okay. See the FEI 1 portions and revision paper. Then all of you know that for how much lessons having for FEI 1 test? Yes, that lesson number 1, Vinati. Lesson number 2, Shararati Kavva. Lesson number 3, Murkh Gada. Okay, children. So these 3 lines having for FEI 1 test. Understood? Yes. So that revision. First main Padyabhag Purti Kijiye. Padyabhag Purti Kijiye. That means they are given 2 paragraph poem. Okay, children. So that all means practice in your rough book. Okay. See, now I read one's poem. Padyabhag Purti Kijiye. Vinati Sunlo He Bhagavan Hamsa Balak Hainadan हाथ जोड़कर हम सब करते रोज तुम्हारा ही गुणगान. सेकेंड पैराग्राफ. वीर बने हम धीर बने हम पढ़ लिख कर सब बने महान करे सदा भारत की सेवा दो हमको ऐसा वरदान. सो दिस लाइक हैविंग 2 पैराग्राफ. ओके चिल्ड्रन, once again I will read that. They are given first paragraph means they are having 4 lines. For which 4 lines you write there? Vinati sunlo he bhagavan hum sab balak hai nadan haath jod kar hum sab karte roz tumhara hi gunagan. Understood? So they are given second paragraph means that also having 4 lines. Which 4 lines you write there? Veer bane hum deer bane hum पढ़ लिख कर सब बने महान करे सदा भारत की सेवा दो हमको ऐसा वरदान. सो दिस 4 लाइन्स यू राइट इन सेकेंड पैराग्राफ. अंडरस्टूड? यस. सी द नेक्स्ट मेन शब्द बोध. व्हाट देयर गिवन दैट शब्द बोध सेकेंड मेन. दैट मीन्स वोकैबुलरी वर्ड्स. Understood? They are given 1 word means you write the meanings in Hindi and English both also. Okay, children. Yes, listen that. Baragad. What's the meaning of the word baragad? What a brooch. In Hindi. In English, banyan. B-A-N-Y-A-N. Banyan. Next, shararati. That means nutgut. In Hindi, nutgut. In English, naughty. N-A-U-G-H-T-Y. Naughty. Then, gussa. That means crowd. In English, we call that word anger. A-N-G-E-R. Anger. Understood? So, that is the second main. They are given 1 word means you write the meanings in Hindi and English both also. Okay, children. Once again, bargad. Vatavruksh, banyan, shararati, nutcut, naughty, gussa, krodh, anger. Okay, children? Yes, come to next main. So, here also have some words. Vikreta, that means bechne wala, seller. Then, nala, that means Jalashai pond. Rui, that means kapas cotton. So this line, they are given Hindi word means you write the meanings in Hindi and English both also. Understood? So that is the second main. Next main, vakya banavo. That means they are given some words means use the words and make a own sentence. Understood? Yes, listen that. Nadan. So that sentence is bacche bahut nadan hai. Then mahan. Pad lik kar sab mahan vyakti bante hai. Then vinati. Hum bhagavan ko vinati karta hai. Then vikreta. Raju aam ko vikreta ta.
देन नमक, नमक भोजन का आवश्यकता है. सो दिस लाइक देयर गिवन वर्ड्स मीन्स यूज द वर्ड्स एंड मेक योर ओन सेंटेंस. अंडरस्टूड? वंस अगेन, नादान बच्चे बहुत नादान है, महान पढ़ लिख कर सब महान व्यक्ति बनते है, विनती हम भगवान को विनती करता है, विक्रेता राजू आम की विक्रेता था, नमक नमक भोजन का आवश्यकता है. Understood? Yes, see the next main. Fourth main. विपरीतार्थक शब्द लिखो. विपरीतार्थक शब्द लिखो. That means, write the opposite words. Understood? Yes, listen that. पास दूर, एक अनेक, मालिक नौकर, आज कल, अपना पराया, आगे पीछे, गिरना उठना, प्राचीन नवीन, ऊपर नीचे, अंधेरा उजाला. सी द हैविंग टोटल 10 अपोजिट वर्ड्स. ओके चिल्ड्रन, सो दे गिवन क्वेश्चनिंग वर्ड्स मीन्स यू राइट आंसरिंग ऑफ अपोजिट वर्ड. वंस अगेन, पास दूर, एक अनेक, मालिक नौकर, आज कल, अपना पराया, आगे पीछे, गिरना उठना, प्राचीन नवीन, ऊपर नीचे, अंधेरा उजाला. ओके चिल्ड्रन, सो दैट इज द फोर्थ मेन. नेक्स्ट कम टू नेक्स्ट फिफ्थ मेन. समानार्थक शब्द लिखो. वाज अ गिवन देयर, समानार्थक शब्द लिखो. दैट मीन्स विच वर्ड्स गिवन सेम मीनिंग, सो दैट वर्ड्स वी कॉल समानार्थक शब्द. अंडरस्टूड? यस. बालक दैट मीन्स बच्चा, बाल, लड़का. देन भगवान, ईश्वर, परमात्मा, ईशा. देन वीर, बहादुर, ताकतवर, बलवान. देन पानी, जल, बड़ा, विशाल, खुश, प्रसन्ना. सो दे हैविंग थ्री वर्ड्स मीन्स यू ऑल्सो मस्ट वन शुड राइट थ्री वर्ड्स ओनली. दे हैविंग ओनली वन वर्ड मीनिंग मीन्स यू ऑल्सो राइट वन वर्ड. अंडरस्टूड? वंस अगेन, बालक बच्चा, बाल, लड़का, भगवान, ईश्वर, परमात्मा, ईशा, वीर, बहादुर, ताकतवर, बलवान, पानी, जल, बड़ा, विशाल, खुश, प्रसन्ना. Understood? Yes. Come to next main. Khalistan Baro. That means fill in the blanks. उस बरगद पर एक डैश रहता था. उस बरगद पर एक कौवा रहता था. उसके मुख पर डैश आ गई थी. उसके मुख पर धूप आ गई थी. उसने यात्री के मुख पर डैश कर दी. उसने यात्री के मुंह पर बीट कर दी. देन उसने एक पत्थर उठाकर हमसु को मारा. उसने एक डैश उठाकर हमसु को मारा. पत्थर उठाकर हमसु को मारा. डैश सब बने महान. पढ़ लिख कर सब बने महान. Understood? So this means having fill in the blanks. Yes, come to last main. इन प्रश्नों को एक वाक्य में उत्तर लिखिए. इन प्रश्नों को एक वाक्य में उत्तर लिखिए. That means answer one word or one sentence. Listen. बच्चे किसकी विनती करते हैं? मुक्लो यार गोस्कर प्रार्थने ना मारती दबे. बच्चे भगवान को विनती करते हैं. बच्चे किसकी सेवा करना चाहते हैं? मक्लू यार सेवे ना मार बे कौन तक केली दरे. बच्चे भारत की सेवा करना चाहते हैं. बरगद का पेड़ कहा था. वेर हैविंग द बिग बैनी एंट्री. बरगद का पेड़
गांव के बाहर था। द बिग बैन एंट्री हैव इन विलेज आउटसाइड। बरगद पर कौन रहता था? हु लिव इन बनी एंट्री? बरगद पर एक कौवा रहता था। गधे का मालिक कौन था? हु इज ओनर ऑफ डोंकी? गधे का मालिक नमक विक्रेता था, सॉल्ट सेलर। गधे का मालिक क्या काम करता था? व्हाट ही डू वर्क? डोंकी ओनर। गधे का मालिक गांव गांव में नमक बेचता था। ही गो विलेज एंड ही से द सॉल्ट। ऐसा नो, सो इट्स लाइक हैविंग टोटल 6 क्वेश्चंस। ओके चिल्ड्रन, वंस अगेन आई विल रीड द लेसन। बच्चे किसकी विनती करते हैं? बच्चे भगवान के विनती करते हैं। बच्चे किसकी सेवा करना चाहते हैं? बच्चे भारत की सेवा करना चाहते हैं। बरगद का पेड़ कहाँ था? बरगद का पेड़ गांव के बाहर था। बरगद पर कौन रहता था? बरगद पर एक कौवा रहता था। गधे का मालिक कौन था? गधे का मालिक नमक विक्रेता था। गधे का मालिक क्या काम करता था? गधे का मालिक गांव गांव में नमक बेचता था। यस, सो दिस लाइक हैविंग टोटल 7 मिनट्स। अंडरस्टूड? यस, आई सेंड पीडीएफ आल्सो, ऑल ऑफ यू कॉपीड इन योर होमवर्क वंस, दैट आफ्टर 4 or 5 टाइम्स प्रैक्टिस इन योर रफ बुक एंड प्रिपेयर फॉर टेस्ट। ओके चिल्ड्रन, आई थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड फॉर ऑल मेंस। Yes, for all mains, write once in your homework first. After copied in your class, copied in your homework once. That after practice 4 or 5 times in your rough book. Okay, children. Enough, you understood? Okay, children. Thank you.